हेलो फ्रेंड्स, हैप्पी दिवाली टू यू फ्रॉम माय साइड। तो दोस्तों पिछले मैंने वीडियो में MSI का जो लैपटॉप मैंने खरीदा था ब्रावो 15, तो उसका फुल रिव्यू किया था और उसी वीडियो में बताया था कि उसका रैम अपग्रेड करेंगे 8GB सिंगल स्टिक से और एक 8GB का स्टिक लगाएंगे, 16GB डुअल स्टिक मेमोरी लगाएंगे और साथ ही में आपको परफॉर्मेंस देंगे। तो उस प्रोसेस में आपको क्या क्या जानना है, क्या क्या जानना आपके लिए इम्पोर्टेंट है, कितना प्राइस है, वारंटी का क्या सिचुएशन है, सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो में बने रहिए। मैं हूं प्रीतम और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब का चैनल प्रीतम टॉक। तो बिना किसी देर के वीडियो करेंगे स्टार्ट। सो लेट्स टॉक। तो दोस्तों रैम आप जब लेते हो, सबसे पहले मन में जो क्वेश्चन आता है कौन सा रैम ले, तो आपके भाई ने आपके लिए वो इजी कर दिया है। मैंने जो रैम एग्जैक्टली यूज किया है, MSI के जितने भी लैपटॉप हैं ब्रावो 15 वाला सीरीज के, तो इस रैम आपका लैपटॉप में काम करेगा। और उस रैम का लिंक जो है एफिलिएट लिंक अमेजोन का डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहां से आप खरीद सकते हैं। चैनल को भी एक बोनस मिल जाएगा और आपको भी कुछ एडिशनल कॉस्ट नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों सेकेंड जो मन में बात आता है कि अगर हम खुद से रैम लगाएंगे बैक पैनल खोल के, तो क्या MSI का वारंटी जो है वो वॉइड होगा? तो दोस्तों नहीं होगा। मैंने MSI से बात किया इस बारे में। तो जो फैक्ट्री सील का एक स्टिकर आता है, उस स्टिकर को आपको फाड़ के बैक पैनल खोलना पड़ेगा, लेकिन इससे वारंटी वॉइड नहीं होगा। लेकिन अगर आप इस दौरान आपको लैपटॉप में कुछ भी फिजिकल डैमेज हो जाता है या फिर रैम लगाने के दौरान कुछ भी प्रॉब्लम आता है, तो उस केस में MSI आपको वारंटी प्रोवाइड नहीं करेगी। तो अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं है कि कभी आपने लैपटॉप नहीं खोला है, फर्स्ट टाइम कर रहे हो, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि MSI का जो भी सर्विस सेंटर है वहां पे आप ले जा सकते हैं। तो लगभग 350 रुपीज वो लोग सर्विस चार्ज लेंगे और आपके लिए वो जो रैम है उसको अपग्रेड कर देंगे। तो मेरे ख्याल से आप खुद भी कर सकते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस आपको एक स्क्रू ड्राइवर चाहिए, बैक पैनल में 10-11 स्क्रू है, उसको निकाल लीजिए, बैक पैनल निकालिए, रैम स्लॉट डालिए, बस आपका काम खत्म। तो खुद से कीजिए और 350 रुपीज बचा लीजिए। तो रैम का जो प्राइस है लगभग आपको, मैंने तो लिया है 1850 में, लेकिन फ्लिपकार्ट अमेजोन में 2000 तक मिल जाएंगे। ऑफर में देखिए 1800, 1850, 1900 तक आपको मिल जाना चाहिए। तो ये था पूरी बात है। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो कमेंट में जरूर मुझे लिखना और मैं उसका आंसर जरूर से करूंगा। तो दोस्तों ये तो हो गया पूरा प्रोसेस कैसे क्या करना है। तो अब देख लेते हैं क्या रैम को लगा के हम लोग को परफॉर्मेंस में अपलिफ्ट मिलता है। अगर मिलता है तो कितना % का मिलता है, कितना फायदा हमको होता है इसको लगा के। तो बहुत सारा बेंचमार्क आपको दिखाऊंगा, चार्ट्स दिखाऊंगा, ये देख लीजिए।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दे, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक और लैपटॉप के बारे में, और एक लैपटॉप है उससे मैं कंपेयर करूंगा ब्रावो 15 को। तो उसके लिए जरूर से मेरे चैनल को बने रहिए। वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिए, नहीं पसंद आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में सुझाव दे सकते हैं, और कुछ भी जो अगर डाउट है तो कमेंट में मुझे जरूर से बताइए। तो दोस्तों हैप्पी दिवाली, हंसते रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और बी सेफ, अच्छे से दिवाली मनाइए। और मैं हूं प्रीतम, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो से, तब तक के लिए बाय बाय।